जय श्री राम, जय श्री राम। जब ते आई रहे रघुनायक, तब ते भयो बन मंगलदायक। राम सिया राम, सिया राम, जय जय राम। फूल ही फल ही बिटप विधि नाना, मंजू बलित बर बेली बिताना। राम सिया राम, सिया राम, जय जय राम। राम सिया राम, सिया राम, जय जय राम। जब से रघुनाथ जी वन में आकर रहे, तब से वन मंगलदायक हो गया। अनेकों प्रकार के वृक्ष फूलते और फलते हैं और उन पर लिपटी हुई सुंदर बेलों के मंडप तने हुए हैं। सुर तरु सरिस सुभाए सुहाय, मन हो विविध वन पर हरि आय। गुंज मंजु तर मधुकर श्रेणी, त्रिविध बयारी बही सुख देनी। वे कल्प वृक्षों के समान स्वाभाविक ही सुंदर हैं, मानो वे देवताओं के नंदन वन को छोड़कर आए हैं। भंवरों की पंक्तियां बहुत ही सुंदर गुंजार करती हैं और सुख देने वाली हैं। शीतल मंद सुगंधित हवा चलती रहती है। नीलकंठ कलकंठ सुख, चातक चक चकोर। भांति भांति बोलहि बिहग, श्रवण सुखद चित चोर। नीलकंठ कोयल, तोते, पपीहे, चकवे और चकोर आदि पक्षी कानों को सुख देने वाली और चित्त को चुराने वाली तरह तरह की आवाजें निकालते हैं। करके हिरी कपिकोल कुरंगा, विगत बैर बिचरहि सब संगा। फिरत अहेर राम छवि देखी, हुई हैं मुदित मृग वृंद विशेषी। हाथी, शीश, बंदर, सुअर और हिरन ये सब बैर छोड़कर साथ साथ विचरते हैं। शिकार के लिए फिरते हुए श्री रामचंद्र जी की छवि को देखकर पशुओं के समूह विशेष आनंदित होते हैं। विविध विपिन जह लगी जग माही, देखी राम बनु सकल सिहाई। सुर सरि सर कई दिन कर कन्या, मेकल सुता गोदावरी धन्या। जगत में जहाँ तक जितने देवताओं के वन हैं, सब श्री रामचंद्र जी के वन को देखकर सिहाते हैं। गंगा, सरस्वती, सूर्य कुमारी, यमुना, नर्मदा, गोदावरी आदि धन्य पुण्यमय नदियाँ, सब सर सिंधु नदी नद काना। मंदा कनिकर करहि बखाना, उदय अस्त गिरि अरु कैलासु। मंदर मेरु सकल सुरवासु। सारे तालाब, समुद्र, नदी और अनेकों नदियाँ सब मंदाकिनी की बड़ाई करती हैं। उदयाचल, अस्ताचल, कैलाश, मंदराचल और सुमेरु आदि सब जो देवताओं के रहने के स्थान हैं। शैल हिमाचल आदिक जेते, चित्रकूट जसु गावहि तेते। बिंदि मुदित मन सुख न समाई, श्रम बिनु विपुल बड़ाई पाई। और हिमालय आदि जितने पर्वत हैं, सभी चित्रकूट का यश गाते हैं। विंध्याचल बड़ा आनंदित है, उसके मन में सुख समाता नहीं है, क्योंकि उसके बिना परिश्रम ही बहुत बड़ाई पा ली है। चित्रकूट के विहग मृग, बेली बिटप तृण जाति। पुण्य पुंज सब धन्य यस, कई हैं देव दिन राति। चित्रकूट के पक्षी, पशु, बेल, वृक्ष, तृण, अंकुरादि की सभी जातियां पुण्य की राशि हैं और धन्य हैं। देवता दिन रात ऐसा कहते हैं। नयनवंत रघुबर ही बिलोकी, पाई जन्म फल हुई है बिसोकी। परस चरण रज अचर सुखारी, भई परम पद के अधिकारी। आँखों वाले जीव श्री रामचंद्र जी को देखकर जन्म का फल पाकर शोक रहित हो जाते हैं और पर्वत, वृक्ष, भूमि, नदी आदि भगवान की चरण रज का स्पर्श पाकर सुखी हो जाते हैं। यूँ सभी परमानंद मोक्ष के अधिकारी हो गए हैं।
शोभन शैल सुभाए सुहावन, मंगलमय अति पावन पावन। महिमा कहिए कौन विदितासु, सुख सागर जह कीन निवासु। वह वन और पर्वत स्वाभाविक ही सुंदर, मंगलमय और अत्यंत पर्वतों को भी पवित्र करने वाला है। उसकी महिमा किस प्रकार कही जाए, जहाँ सुख के समुद्र श्री रामचंद्र जी ने निवास किया है। पय पयोदित जी अवध बिहाई, जय सिय लखन राम रहे आई। कही न सकहि सुषमा जस कानन, जो सत सहस हुई है सहसानन। क्षीर सागर को त्याग कर और अयोध्या को छोड़कर जहाँ सीता जी, लक्ष्मण जी और श्री रामचंद्र जी आकर रहे हैं, उस वन की शोभा परम शोभा है। उसको हजार मुख वाले जो लाख शेष भी हों तो भी नहीं कह सकते हैं। सो मैं बरनि कहो विधि के ही, डाबर कमठ की मंदर लेही। सेवहि लखन करम बन बानी, जाई नसील स्नेहु बखानी। उसे भला मैं किस प्रकार से वर्णन कह सकता हूँ। कहीं पोखर का क्षुद्र कछुआ भी मंदराचल उठा सकता है। लक्ष्मण जी मन वचन और कर्म से श्री रामचंद्र जी की सेवा करते हैं। उनके शील और स्नेह का वर्णन नहीं किया जा सकता है। छिन छिन लख सिय राम पद, जानी आप पर नेहु। करत न सपनेहु लखन चितु, बंधु मातु पितु गेहु। क्षण क्षण पर श्री राम जी के चरणों को देखकर और अपने ऊपर का स्नेह जानकर लक्ष्मण जी स्वप्न में भी भाइयों, माता पिता और घर को याद नहीं करते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम।